أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن أردتم اور اگر تم چاہو ارادہ چاہنا تم چاہو جو عربی کا تم ہے وہ اردو کا بھی تم ہے اور اگر تم چاہو استبدال بدلنا زوجین ایک بیوی کو اردو میں تو یہ مشہور ہے کہ اگر زوج بولتے ہیں بغیر ہا کے تو شوہر ہوتا ہے اور اگر ہا کے ساتھ بولتے ہیں تو بیوی ہوتی ہے عربی میں ایسا نہیں ہے زوج بغیر ہا کے بیوی کے لیے بھی بولا جاتا ہے شوہر کے لیے بھی بولا جاتا ہے مکان زوج دوسری بیوی کے بدلے وآتیتم اور دیا ہو تم نے احداہن ان میں سے ایک کو انتارن بہت زیادہ مال مہر میں بہت زیادہ مال دے رکھا ہے فلا تأخذو تو مت لو اخذ یا خود لینا لا کے ذریعے سے نگیٹیو سائڈ میں آرڈر ہے تو مت لو اس سے شیئن کچھ بھی کیوں اتأخذونہ بہتانا کیا تم لیتے ہو اس سے کیا تم لیتے ہو اس کو یعنی بہت زیادہ مال کو بہتانن بہتان تراش کر باندھ کر و اسمن اور گناہ لگا کر گناہ کے طور پر مبینہ وہ گناہ بھی کھلا گناہ وکیف تاخذونہ اور حالانکہ تم کیسے لیتے ہو اس مال کو وقد افضا افضا یفضی ایک دوسرے سے ملنا اور پہنچ چکا ہے مل چکا ہے بعدکم تم میں سے ایک دوسرے کے ساتھ وآخذنا اور لے لیا ہے ان عورتوں نے منکم تم سے اگر اخذا اخذو ہوتا ہے یعنی واو کے ساتھ اس کا مطلب تو یہ ہوتا ہے مردوں نے لیا یعنی وہ میل کے لیے استعمال ہوتا ہے اور اگر آخر میں نون آ جاتا ہے اخذنا تو وہ عورت کے لیے ہوتا ہے یعنی ان عورتوں نے لیا یہ سب الفاظ میں اور سب ورب میں یہی ہوتا ہے وآخذنا اور لے لیا ہے ان عورتوں نے منکم تم سے میثاقاً ایک عہد پیمان وعدہ عہد غلیظا گاڑھا پکا مضبوط یہ سورہ نساء کی آیت نمبر 19-20-21 ہے 19 کا ترجمہ تو تفسیر تو ہو چکی تھی بیس اور اکیس باقی ہے پہلے اس کی تفسیر پڑھ لیتے ہیں بیس کی تفسیر یہ ہے بیوی پر الزام لگانا اگر بیوی سے کسی طرح کی کوئی نافرمانی یا بے حیائی کی بات سرزد نہ ہو سرزد اس کی طرف سے نہ پائی جائے یہ تو آپ پہلے ہی جان چکے ہیں کہ اگر خدا نخواستہ بیوی سے زنا وغیرہ ہو جائے یا وہ اتنی بد زبان ہے کہ شوہر کو سکون سے رہنے نہیں دیتی تو اب شوہر کو حق ہے کہ وہ بیوی کو طلاق دے دے اور یہ بھی حق ہے کہ جو مال مہر کے طور پر اس نے دے رکھا ہے وہ مہر اس سے واپس لے لے کیونکہ پوری غلطی بیوی کی پائی جا رہی ہے لیکن اگر کوئی ایسی بات نہیں ہے چھوٹی موٹی بات تو ہو ہی جاتی ہے ظاہر کی بات ہے لیکن ایسی بات نہیں کہ جس کی وجہ سے طلاق کی گنجائش ہوتی ہو بلکہ وجہ صرف یہ ہے کہ دوسری عورت کو دیکھ کر آدمی یہ چاہ رہا ہے کہ میں اس دوسری سے شادی کر لوں اور پہلی کو چھوڑ دوں ایک طریقہ تو یہ ہے کہ دوسری سے شادی کر لے تو اس میں پہلی بیوی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے یعنی مسئلے کے اعتبار سے ویسے ہی آدمی اچھے اخلاق کی بنا پر اس سے مشورہ لے وہ بات الگ ہے لیکن مسئلہ اور شریعت کی بنیاد پر دوسری شادی کرنے کے لیے پہلی بیوی سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے
लेकिन यहाँ पर मसला यह है जो कुरान ने बयान किया है कि ये दूसरी बीवी से शादी करना चाहता है और पहली बीवी को छोड़ना चाहता है, लेकिन पहली बीवी को क्यों छोड़ रहा है उसकी कोई वजह इसके पास नहीं है, यानी कोई सही बुनियाद पर ये बीवी को नहीं छोड़ रहा है पहली को। और साथ साथ जो पहली बीवी को बहुत ज्यादा मेहर दे रखा है, इसको कुरान ने किंतार कहा, किंतार कहते हैं बहुत बड़े माल को, तो वो भी ये लेना चाहता है वापस। अब उसकी एक ही सूरत हो सकती है कि नाउज़ बिल्ला ये कहे कि मेरी पहली बीवी ने गलत काम किया है, इस वजह से मैं उसको तलाक भी दे रहा हूँ और इस वजह से मैं उससे अपना मेहर भी वापस ले रहा हूँ, या फिर ये कहेगा कि ये मेरे साथ ऐसी रहती है कि मुझे सुकून ही नहीं लेने देती, हर वक्त बदज़बानी करती रहती है। तो अब भी फैसला यही आएगा कि ठीक है आप अपना मेहर वापस ले लें। तो असल तो है कि दूसरी बीवी से किसी भी बुनियाद पर शादी करना चाहता है, लेकिन पहली बीवी से माल लेने के चक्कर में ये पहली बीवी पर इल्ज़ाम लगाता है। इल्ज़ाम ना भी लगाए, जब वो तलाक देगा और पैसे लेगा तो सब लोग यही समझेंगे कि भाई जब ये पैसे ले रहा है, तलाक दे रहा है, तो बहुत गड़बड़ी हुई है, जब भी तो ऐसा हुआ है ये। तो इससे कुरान ने सख्ती से मना किया है कि तुम दूसरी के चक्कर में पहली की इज्जत क्यों बर्बाद कर रहे हो और पहली की इज्जत पर क्यों दाग लगा रहे हो। दूसरी करिए, करनी है तो, लेकिन पहली को इज्जत के साथ रखिए, कोई मसला है तो इज्जत ही के साथ उसको छोड़िए। और अगर बीवी से किसी तरह की कोई नाफरमानी है, बेहयाई की बात सरजद ना हो, ये पहली बीवी हो, मगर शोहर अपनी तबीयी ख्वाहिश और खुशी के लिए मौजूदा बीवी को छोड़कर दूसरी शादी करना चाहता है, तो इस सूरत में वो अपना दिया माल वापस लेने का कोई हक नहीं रखता। क्योंकि ऐसी सूरत में अगर शोहर बीवी को सताकर या कोई इल्ज़ाम लगाकर, मसलन बदज़बान है, नाशाइस्ता, नाशाइस्ता कहते हैं गैर मुनासिब, वही खुदा ना खास्ता बेहयाई की हरकतें करती हैं वगैरह, माल वापस ले ले या मेहर माफ कराए, माल वापस ले, ये तो जब होगा जबकि मेहर दे दिया है, और माफ कराने का सूरत जब होगी जब दिया नहीं लेकिन जब तलाक देगा तो तलाक के टाइम तो देना लाजिम और जरूरी है, तो उस चक्कर में है कि माफ करा दूंगा। तो वो मजहब इस्लाम तो वाह नहीं है, तो मजहब इस्लाम इसकी इजाजत नहीं देगा, क्योंकि इसमें बीवी की कोई गलती और कसूर नहीं, दूसरी जगह फंस गया है और इस पर इल्जाम लगा रहा है बेचारी पर। और अगर उसने ऐसा कर ही लिया तो एक हराम काम और गुनाह अजीम किया जिसकी खुदा के यहाँ सजा पाएगा। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है, सवाल तो ना कहिए, ये कहिए कि एक आम आदमी ये समझेगा जब आपने पहली बीवी को तलाक दी और उससे माल भी लिया, इस बीवी ने गलती की है और इस बीवी ने कोई नाजायज हरकत की होगी, तभी तो इससे महर का माल वापस ले रहा है। तो उसको कुरान ने यह कहा कि अगर तुम ऐसा लोगे तो इसका मतलब है कि तुम उसके ऊपर बोहतान लगा रहे हो और उसके ऊपर खुला गुनाह लगा रहे हो। अभी इस आयत को आप तर्जमे से पढ़ लीजिए और वहां से इसको फिट कर लीजिए। और तुम बजाय एक बीबी के दूसरी बीबी करना चाहो, और तुम इसको इस एक को अंबार का अंबार माल दे चुके हो, तो तुम इसमें से कुछ भी मत लो। क्यों नहीं ले सकते? क्योंकि बीवी की कोई गलती नहीं है। अलबत्ता हाँ, अगर बीवी की गलती होगी और बीवी देने पर राजी हो जाए तो फिर आप शोहर के लिए लेना भी जायज़ है, जिसको खुला कहते हैं। खुला यही होता है कि बीवी ये कहे कि मैं आपके साथ नहीं रह सकती और मैं तलाक लेना चाहती हूँ, मामला ख़त्म करना चाहती हूँ। तो इस सूरत में होता यह है कि शोहर ये कहेगा कि मैंने तुमको मेहर दे रखा है तो मेरा मेहर वापस करो। तो अगर गलती बीवी की होती है, नाफरमानी बीवी की तरफ से होती है, तो अब शोहर के लिए माल लेने की इजाज़त होती है और वो उसको माल बीवी वापस कर दे,
इस तरीके से दोनों मियाँ बीवी के अंदर मामला ख़त्म हो जाता है, वो अपने घर वो अपने घर। लेकिन अगर बीवी की तरफ से नाफरमानी नहीं होती तो अब शोहर के लिए माल लेना जायज़ नहीं होता। क्या तुम उसको लेते हो यानी इस माल को ले लेते हो बोहतान रखकर, बोहतान रखकर यानी जब आपने पहली बीवी को तलाक दी उससे पैसे भी लिए, तो अब जाहिर सी बात है पैसे तो तभी लोगे जबकि तुम उसके ऊपर इल्ज़ाम लगाओगे। आम हालत में तो ना वो बीवी तुमको पैसे देगी और आम हालत में तुम्हारी हिम्मत भी नहीं होगी लोगों के सामने कहने की कि मैंने इससे मेहर वापस ले लिया। सब ये कहेंगे तुम क्यों मेहर वापस लेते हो, तो यकीनन तुम ये कहोगे कि यह गड़बड़ किया करती थी। तो तुम इस पर बोहतान लगा रहे हो कि यह बेचारी है नेक बीवी शरीफ बीवी और तुम उसके ऊपर इल्ज़ाम लगाते हो पैसे लेकर, तो यह है बोहतान लगाने का मतलब। और सनी सरी गुनाह के मुर्तकिब होकर, यानी सरी गुनाह इससे बढ़कर क्या गुनाह होगा कि एक नेक बीवी पर तुमने इल्ज़ाम लगा दिया कि ये मेरे साथ बदज़बानी रखती है, हर वक्त मुझे परेशान करती है, इस वजह से मैं मजबूर हो गया हूँ इसको तलाक देने पर और मजबूर हो गया हूँ उससे अपना मेहर वापस लेने पर। तो ये मतलब है बोहतान रखकर और सरी गुनाह के मुर्तकिब होकर। यहाँ पर एक तो यही बात है कि अगर दूसरी बीवी से आदमी शादी करना चाहे तो कर ले, उसमें कोई हरज की बात नहीं। मैं पहले भी बतला चुका हूँ सूरह निसा की आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया है फन के मसना वरुबा कि तुम निकाह करो उन औरतों से जो तुमको अच्छी लगती हो, दो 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 हो तीन हो चार, चार तक है एक वक्त में। उसके बाद एक मसला यहाँ पर यह है कि तुमने पहली बीवी को अंबार का अंबार माल दे चुके हो यानी मेहर आपने बहुत ज्यादा दिया है। इस पर एक वाक्य याद आ गया, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने जमाने में ये फरमा दिया था कि भाई मेहर ज्यादा ना रखा करो। क्यों? उस जमाने में भी शायद ये रिवाज चल चुका होगा कि आदमी अपनी नाक की वजह से या किस वजह से मेहर ज्यादा रखते होंगे और फिर देते नहीं होंगे। तो अब ये हुआ, हजरत उमर ने फरमा दिया तकरीर में कि मेहर ज्यादा ना दिया करो बल्कि कम दिया करो, कभी सिर्फ तुम निकाह के अंदर तय तय कर लो और देने का कोई नाम ना लो, जैसा कि आज के दौर में होता है, कहते हैं मेहर फातिमी बांधो। हालांकि बंदे को ये भी नहीं पता होता मेहर फातिमी कहते किसे हैं, उसे पता है देना तो है ही नहीं, नाम नाम का मेहर है, बस लोगों के अंदर इज्जत सी हो जाएगी, ओह मेहर फातिमी रखा है बाकी ना देना है ना कुछ। हालांकि इतनी सख्त वईद है कि जिस आदमी का इरादा ये हो कि वो मेहर नहीं देगा तो वो बीवी से नाउज बिल्ला एक तरह का जीना कर रहा है। तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने ये फरमाया कि मेहर ज्यादा मत दिया करो। एक औरत थी, हजरत उमर से कहने लगी, बुढ़िया थी, हजरत उमर से कहने लगी कि कुरान की उम्र तुम मुखालफत करते हो, कुरान कुछ कहता है तुम कुछ और कहते हो, हम कुरान की माने तुम्हारी माने। अरे तुमने फरमाया क्या हो गया कि तुम कहते हो कि मेहर ज्यादा ना दिया करो हालांकि कुरान कहता है वाते ही तुम इहदाहुन्ना किंतारा कि तुमने एक बीवी को बहुत बड़ा माल दे रखा है। तो कुरान तो तज़किरा कर रखा है कर रहा है कि तुमने पहली बीवी को बहुत ज्यादा माल दिया है, तो जब माल देने की इजाज़त है तभी तो कुरान तज़किरा कर रहा है बहुत ज्यादा माल, वरना तो अगर इजाज़त ही ना होती तो कुरान तज़किरा कैसे करता। हज़रत उमर ने फरमाया हर आदमी उम्र से ज्यादा जानता है, यहाँ तक कि एक बुढ़िया भी उम्र से ज्यादा इल्म रखती है। उसी वक्त हज़रत उमर ने अपनी बात वापस ले ली और फरमाया ठीक है भाई अपनी रजामंदी से माल तय कर लिया करो, महल तय कर लिया करो, अलबत्ता दे दिया करो, सिर्फ नाम नाम करना रखा करो। तो इससे बहुत सी बातें मालूम हुई, एक तो यही कि औरतों के पास भी इतना इल्म था, जब उन्होंने तफसीर पढ़ी होगी तभी तो पता लगेगा, ये घर बैठे मोबाइल में ड्रामे सुनकर थोड़े ही ये पता लगता है। और आप पढ़ रहे हैं, जब आप याद रखेंगे तभी आप भी कुछ ये बात आगे कह सकेंगे, मोबाइल चलाते हुए सबक अगर कोई सुने तो उसके थोड़े कुछ याद होगा। और दूसरी बात है उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इसमें तवाज़ो भी ज़ाहिर होता है कि
बुढ़िया की बात ऊपर रखी और खुद अमीरुल मोमिनीन है और अपनी बात को छोड़ दिया हमारे सामने, तो हम यही चाहते हैं बस हमारी बात ही ऊपर रहे, किसी की बात हमसे ऊपर ना रहे। हमारे यहाँ जो मेहर का मसला है, देखिए असल तो सही तरीका यही है, बेहतर तरीका यही है कि मेहर जो तय हुआ है वो बीवी को पहले ही दिन दे देना चाहिए, उससे ताल्लुक करने से पहले मेहर दे देना चाहिए, क्योंकि असल शरीयत में मेहर को जो बदला बनाया गया है वो उसी ताल्लुक को बनाया गया, तो जब आप ताल्लुक कर रहे हैं तो उसी ताल्लुक पर मेहर दे दें, ये सही तरीका है, बेहतर तरीका है। लेकिन हमारे यहाँ होता है कि मेहर बस तय किया जाता है, ज़रूरी नहीं उस टाइम दिया जाए, तो फिर ये भी जायज़ है कि आदमी मेहर उसको बाद में दे, लेकिन जल्दी से जल्दी देना चाहिए, क्योंकि वो शोहर के ऊपर कर्ज होता है और कर्ज जितनी जल्दी अदा किया जाए वो जाहिर सी बात है इतना ही बेहतर होता है। रही ये बात मेहर कितना होना चाहिए, तो उसमें यही है कि दोनों खानदान वाले जितने पर राजी हो जाएं इतना मेहर दिया जाए, उसमें ना कोई ज्यादा शरीयत पसंद करती है ना कम पसंद करती है, उसमें तय कर लिया जाए बिल्कुल बहुत ही कम भी ना दिया जाए, क्योंकि खैर लड़की की इज्जत भी रखनी चाहिए कि लड़की को पेश किया जा रहा है और थोड़े से मेहर दिया जाए ये भी मुनासिब नहीं है शरीयत में, और इतना लंबा चौड़ा मेहर रखना कि दिया ही नहीं जाएगा, ये अगर देगा तो सालों क्या पूरी जिंदगी गुजर जाती है, ये भी कोई सही तरीका नहीं है, और ये तो बिल्कुल ही वही हराम है कि आदमी सिर्फ मेहर जबानी जबानी रखता हो और मेहर देने का इरादा ही ना रखता हो, जैसे मैंने बतला दिया हदीस शरीफ में ऐसा है जैसे कि ये जीना हो रहा है। और बस मेहर से मुतालिक तो ये दो तीन बातें थी, बाकी तो आप मैंने तो वैसे ही बयान कर दी, आप मसाइल में बेहतरीन ज़ेवर में पढ़ लेंगे। ये आयत नंबर 21 है, कुरान ने ये कहा है कि देखिए तुम उससे अपना माल वापस ले रहे हो मेहर की शक्ल में बीवी पर उल्टा इल्ज़ाम लगाकर, तो अल्लाह ताला ने तुम्हें शोहर को शर्म दिलाई है कि भाई तुम अपनी ज़रूरत तो पूरी कर चुके हो, और मैंने भी इशारा किया है कि मेहर असल उसी ज़रूरत और ताल्लुक की बुनियाद पर और ताल्लुक के एक बदले पर दिया जाता है, हालांकि बदला तो हो ही नहीं सकता, लेकिन शरीयत ने कुछ जाहिरी एतबार से इस तरीके से बात रखी है, तो उस पर यह शर्म दिलाई है कि तुम अपनी ज़रूरत भी पूरी कर चुके हो फिर भी उसके ऊपर उल्टे इल्ज़ाम लगाकर अपना मेहर वापस लेते हो तो तुमको शर्म आनी चाहिए, तो भाई अपना एक चीज़ खरीद ली उसको इस्तेमाल कर लिया और फिर भी पैसे वापस लेते हो। उसके बाद शोहर को मुखातब करके फरमाया कि ताज्जुब है कि तुम अपना माल बीवी से किस तरह वापस लेते हो जबकि बीवी तुमसे पुख्ता अहद व करार ले चुकी है। कुरान ने यह कहा कि वअखज़ना मिनकुम मीसाकन गलीज़ा, और बीवी तुमसे मजबूत और पक्का अहद ले चुकी है। वो क्या है पक्का अहद, यानी निकाह के वक्त तुमने औरत के कबूल करने उसके माल मेहर को अदा करने का पुख्ता अहद व पैमान गवाहों के सामने कर लिया है, यानी तुमने ये कहा था मैं मेहर में इतने मेहर में इसको कबूल करता हूँ यानी मैं इसको मेहर दूंगा, और अब आप उससे मेहर वापस ले रहे हैं, तो आपने पूरे लोगों के सामने जो इतना मजबूत वादा किया था सबके सामने तुम उसकी खिलाफ वर्जी कर रहे हो, धोखा दे रहे हो, खयानत कर रहे हो, यह आपके लिए बिल्कुल हराम है। फिर तुम एक दूसरे से मुकम्मल तन्हाई में मिल चुके हो और अपनी हाजत पूरी कर चुके हो और फिर भी माल वापस लेते हो तो शर्म की बात है, क्योंकि इस सूरत में दिया हुआ माल अगर मेहर का है तो बीवी उसकी पूरी मालिक और मुस्तहिक बन चुकी है जबकि आपने मेहर दे दिया हो, और अगर आपने मेहर नहीं दिया तो अब माफ कराते हो तब भी ऐसा ही है जैसा कि उसका हक मार रहे हो, क्योंकि उसने अपने आप को मुकम्मल तौर पर शोहर के हवाले कर दिया है, और अगर दिया हुआ माल हदिया और तोहफा है यानी मेहर के अलावा आपने कुछ पैसे दिए कोई गिफ्ट दिया तो भी उसको वापस लेना सही नहीं है, क्योंकि मियां बीवी जो चीज़ आपस में एक दूसरे को तोहफा दे उसकी वापसी ना शरान जायज है ना कानून, ये बहुत अहम बात है, बीवी को जो माल बतौर गिफ्ट के आपने दे दिया बतौर हदिये के उसको वापस लेना जायज़ नहीं है।
आम हदीये को भी वापस लेना जायज़ नहीं है, यानी अच्छा नहीं है शरीयत में। लेकिन अगर ले ले, चलिए वहाँ फैसला यही किया जाएगा, चलो भाई जब ले लिया तो ले लिया। लेकिन बीवी से तो कुछ रिश्तेदारियाँ ऐसी हैं कि वहाँ पर फैसला भी नहीं किया जाएगा कि आप उससे वापस लें। अलहासिल औरत जो तिब्बी और फितरी तौर पर कमज़ोर है, कमज़ोर पैदा की गई, उसकी कमज़ोरी से मर्द को नाजायज़ फ़ायदा उठाने के जितने रास्ते हो सकते हैं मजहब इस्लाम ने उन सबको बंद करके और मर्द के जुल्म और सितम से महफूज कर दिया है और दोनों को एक दूसरे के हक अदा करने का हुक्म दिया है। बस ये बात अहम है सबसे आखिर में, जो आखिर में बढ़ाई गई है कि दोनों एक दूसरे का ख्याल रखें तब जाकर गाड़ी चलती है। एक तरफ से तो जाहिर सी बात है गाड़ी नहीं चलती, और बल्कि हक ये है, हकीकत यह है कि जब आदमी दूसरे का ख्याल रखता है तो खुद ब खुद दूसरा उसका ख्याल रखना शुरू कर देता है। लेकिन हर इंसान की हालत यही है, दो पड़ोसी ये चाहते हैं कि बस मेरा सामने वाला हक अदा करता रहे और मैं उसकी तरफ तवज्जो ही ना करूं, वो मेरा ख्याल करता रहे और मैं उसका ख्याल ना करूं। मियाँ बीवी आपस में यही चाहते हैं कि वो मेरी ज़रूरतें पूरी करता रहे और मैं उसके घर के इंतज़ाम को बाकी ना रखूं, तो ये चलती नहीं है बातें ज़्यादा दिन तक। चंद दिनों तक चल जाए तो चल जाए। ऐसे ही भाई बहन आपस में है, कोई सोचे कि वह दूसरा भाई या दूसरी बहन मेरे ख्याल रखते रहे और मैं अपने चक्कर में रहूं और मैं अपना काम करता रहूं, तो ये भी चला नहीं करता। तो एक इंसान अच्छी तरीके से समझ सकता है कि दोनों तरफ से बात चलती है, और ख़ास तौर पर मियाँ बीवी के अंदर तो बहुत अहम रिश्ता है, पूरी ज़िंदगी का सबसे करीबी रिश्ता होता है। इस वजह से उसको गुजारने के लिए अल्लाह ताला ने बहुत सारी बातें खोल खोल कर इरशाद फरमाई हैं, और इसी वजह से इन बातों को कुरान ने बयान किया है ताकि ये ज़िंदगी सही गुजर सके। माँ बाप को अल्लाह ताला ने इतना आकाम बयान नहीं किए, बस इतना कहा उनके साथ अच्छाई का मामला करो, दो तीन बातें और कही, बात ख़त्म। लेकिन मियाँ बीवी के लिए कुरान ने कई कई पारे में बयान किया है। दूसरा पारा आप देखेंगे आखिर का आधे पारे में बस यही मियाँ बीवी के ताल्लुकात को बयान किया है, फिर चौथे में बयान किया है सूरह निसा में, फिर 18वें में सूरह नूर में, फिर 22वें में। अच्छा, ये आयत नंबर 21 है। और तुम उसको कैसे लेते हो, यानी जो मेहर तुमने दे रखा है पहली बीवी को, अब उससे तुम वापस ले रहे हो दूसरी बीवी से शादी करने के चक्कर में, और हालांकि उसकी पहली बीवी की कोई गलती है नहीं, तो ये तुम्हारे लिए नाजायज है, तुमको शर्म आनी चाहिए। हालांकि तुम बाहम एक दूसरे से बेहिजाबाना ने बगैर पर्दे के मिल चुके हो, और वो औरतें तुमसे गाढ़ा इकरार ले चुकी हैं। तो एक तो इससे यही मालूम होता है कि कुरान ने, देखिए पर्दे का मसला है लेकिन कुरान ने बयान किया, इस वजह से मुझे भी इशारों में बयान करना पड़ रहा है। कुरान ने इस बात को बयान किया है, उसमें भी हया के लफ्ज इस्तेमाल किए, अफदा युफदी कुरान ने इस्तेमाल किया, इसके माने एक दूसरे से मिलना, बस बात ख़त्म। हालांकि जो ताल्लुक होता है उससे उसको अफदा नहीं कहते हकीकत में, एक दूसरे से पहुंचने को अफदा कहते हैं बस, जिसका तर्जमा बेहिजाबाना कहा है। तो अल्फाज के अंदर भी कुरान हया का सबक सिखाता है कि अल्फाज भी ऐसे इस्तेमाल किए जाए जिसमें बेहयाई ना टपके, बिल्कुल खुली बातें ना कही जाए, ये कुरान का एक तरीका है। जहाँ भी कुरान ने इस तरह के बातें इस्तेमाल की है मियाँ बीवी की, तो पर्दे के अल्फाज इस्तेमाल किए, यानी इशारे इस्तेमाल किए हैं, साफ बात नहीं की है कहीं भी। एक जगह कहा वो तुम्हारे लिबास हैं और तुम उनका लिबास हो, इशारा किया है उसी तरफ, लेकिन इतनी अच्छी बात कही कि वो तुम्हारे ऐसे हैं जैसे कपड़े हों, बात ख़त्म हो गई बस। तो इससे ये सबक मिलता है कि अल्फाज भी बेहयाना इस्तेमाल किए जाएं, और ख़ास तौर से मियाँ बीवी अपनी बातें दूसरों के सामने बिल्कुल बयान ना करें, ये नाजायज़ है अपनी ख़ास बातें बयान करना। और वो औरतें तुमसे गाढ़ा इकरार ले चुकी हैं, गाढ़ा इकरार तो वही है कि जब निकाह हो रहा था तो शोहर कहता है मैंने इसको कबूल किया इतने सारे पैसों के अंदर, मैं भी इतना मेहर मैं वापस करूँगा, तो ये बीवी की तरफ से एक अहद हो गया कि तुम शोहर बनकर उसका निभाव करोगे, शोहर बनकर उसका हक अदा करोगे, शोहर बनकर उसका मेहर अदा करोगे। अब अगर तुम मेहर अदा नहीं करते या मेहर दे दिया तो उसको वापस लेते हो या उसके ऊपर इल्ज़ाम लगाते हो या उसके शोहर होने का हक अदा नहीं करते, इन सब सूरतों में तुम जो अपना वादा कर चुके हो उसके खिलाफ कर रहे हो और खयानत कर रहे हो।
तुम्हें को शर्म आनी चाहिए या कुरान ने आखिर में शोहर को शर्म दिलाई है। अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमदी सुभानक अल्लाहुम्मा बिहमदिक नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم।